एक मौलवी की बीवी फोत हो गई। मौलवी बोला, सबकी फोतगी का ऐलान मैं करता हूँ, अब मेरी बीवी की वफात का ऐलान कौन करेगा? मौलवी के पड़ोसी खुसरे ने कहा, ऐलान मैं कर देता हूँ, ये कौन सी बड़ी बात है। खुसरे ने लाउड स्पीकर पर ताली बजाकर कहा, हजरात, हाय जमालो पाओ लुडी, ते मौलवी दी मर गई बूढ़ी, इसदा गम मुझे ताजा है, शाम 4 बजे जनाजा है, जल्दी जल्दी सारे आओ, ताली मार थवाब कमाओ।